हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आपका फिर से एक नई वीडियो में वेलकम है। इस वीडियो में मैं आपको विदाउट कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट के बारे में बताऊंगा। डाउनलोड फ्री कहाँ से करें, क्योंकि बहुत से हमारे फ्रेंड्स जो यूट्यूब वीडियो एडिट करने के लिए साउंड इफ़ेक्ट चाहते हैं विदाउट कॉपीराइट, उनको ज़रूरत है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, चलिए हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पर चले जाना है। क्रोम पर क्लिक करने के बाद न्यू टैब ओपन कर लेना है। न्यू टैब में सर्च करना है मिक्स किट। देखिए दोस्तों, जो ये सबसे ऊपर है मिक्स किट वाली साइट, यहाँ पर हम साउंड देखेंगे। ये रहा फ्री साउंड इफ़ेक्ट। देखिए यहाँ पर हमें बहुत से साउंड मिल जाएंगे, जैसे नेचर। हम यहाँ से कुछ भी सिलेक्ट करते हैं। नेचर किस टाइप की नेचर की साउंड। फनी साउंड वीडियो के लिए फनी। और यहाँ से हम डाउनलोड, नीचे जो ब्लैक कलर में डाउनलोड का ऑप्शन है, यहाँ से क्लिक कर डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमारे साउंड डाउनलोड हो चुका, जो कि हमारे यहाँ से ओपन करके हमारे फाइल मैनेजर में पहुँच जाएगा। और दोस्तों, यहाँ से हम वीडियो क्लिप वगैरह भी डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे फ्री पीपल स्टॉक वीडियो। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से हम वीडियो भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, ये साइट बिल्कुल जेन्युइन है। तो दोस्तों, अगर आपको भी अपनी वीडियो एडिटिंग बहुत अच्छी करनी है तो आप यहाँ से साउंड इफ़ेक्ट ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसी प्रकार की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। थैंक यू।